हेलो दोस्तों, तो वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आशीष चंचलानी वाइन्स और वीवीके वाइन्स का साउंड इफेक्ट्स आप बहुत ही आसान तरीके से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना होगा क्रोम पे जाके यहाँ पर सर्च करना है राउंड टू हिल। यहाँ पर मेरा राउंड टू हिल रिंगटोन डाउनलोड आ गया है। तो इसे आपको क्लिक करना है और सेकंड वाला या फर्स्ट वाला आप जो भी चाहते हैं आप क्लिक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर क्लिक किया। तो दोस्तों ये वेबसाइट आपको खुल गया है। तो यहाँ पर आपको आशीष चंचलानी वाइन्स या वीवीके वाइन्स के साउंड इफेक्ट्स जो है पहले वो आपको यूट्यूब से नाम जानना पड़ेगा। फिर आपको यहाँ पर सर्च करके, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ स्लैप वाला, ये स्लैप, ये आशीष चंचलानी वाइन्स में बहुत यूज़ होता है, वीवीके वाइन्स में भी बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये कौन सा स्लैप है। यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन्स है, सुपर स्लैप, जैसे कि आप यहाँ से प्ले कर सकते हैं। असली वाला लगता है ये है। हाँ, तो यही वाला वो स्लैप है। और फिर आपको इस डाउनलोड का ऑप्शन में क्लिक करना है। मुझे डाउनलोड नहीं करना है, मेरा पहले से ही है। तो दोस्तों आप ऐसे बहुत ही आसान तरीके से जो साउंड इफेक्ट्स है वो डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो का मैं पार्ट 2 भी बनाऊंगा, क्योंकि ये इससे भी एक ज़्यादा आसान तरीका है जो कि मैं आपको पार्ट 2 में दिखाऊंगा। तो दोस्तों अगर आप पार्ट 2 नहीं मिस करना चाहते तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को और इस वीडियो को लाइक कीजिए। और मैं जल्दी ही पार्ट 2 रिलीज़ करूंगा। तो आज के लिए इतना ही, अलविदा।